वीडियो में साउंड का क्या इम्पोर्टेंस है? तो देखो, साउंड का इम्पोर्टेंस तो है वीडियो में। उसमें से 3 मेजर रीजन है। पहला, इंगेजिंग ऑडियंस, जो कि सभी यूट्यूबर और सभी क्रिएटर साउंड का उपयोग इसलिए करते हैं ताकि उसकी वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक इंगेज हो। सेकेंड, इट्स हेल्प टू डिलीवर इंफॉर्मेशन एंड इमोशन। तीसरा, इंडिकेटेड मूड, जो आपके मूड, एक्सप्रेशन, ये सभी चीज़ों को और क्या थीम है, ये सभी चीज़ों को दर्शाता है साउंड के माध्यम से। तुम जरा सोचो, साउंड के बिना वीडियो कैसा लगेगा? नहीं समझे? तो ये देखो। अब ये देखो। तो देखा वीडियो में कितना फर्क है। साउंड की वीडियो को जब विदाउट साउंड का देखा जाता है तो कैसा फील देता है। इसलिए तो टीवी सीरियल हो या मूवी या फिर यूट्यूब क्रिएटर, सभी लोग साउंड का उपयोग बेहतरीन तरीके से करते हैं ताकि उसके वीडियो और ही इन्हांस और अच्छा दिखे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक इंगेज हो। वो क्या बताना चाहता है वो उसे समझ में आए। और तुम्हें पता ही है, टीवी सीरियल में कॉन्सेप्ट से ज़्यादा साउंड और ट्रांजिशन का खेल होता है। जैसे अरे बस कर भाई, अब पागल कर दिया पिता तो। मिलते हैं अगली वीडियो में।